हेलो फ्रेंड्स, चलिए बनाते हैं आज कढ़ाई चिकन। इसके लिए मैंने लिए एक कढ़ाई, इसमें डाल दिया है 2 बड़े स्पून सरसों का ऑयल। अब मैं डाल दूंगी हाफ़ केजी चिकन और इसको मैं अच्छे से भून लूँगी। अब मैं डाल दूंगी इसमें हाफ़ स्पून नमक, हाफ़ स्पून रेड चिली पाउडर, 1 स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ स्पून हल्दी पाउडर और हाफ़ स्पून देगी मिर्च, और इसको मैं अच्छे से भून लूँगी। अब डाल दूँगी मैं इसमें 2 बड़े टमाटर। अब इसमें डाल दूंगी मैं हाफ़ स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, और इसको भी मैं अच्छे से भून लूँगी। अब मैं इसमें डाल दूंगी हाफ़ गिलास पानी, और इसको मैं सिम में 30-35 मिनट के लिए पकने दूंगी। अब 30-35 मिनट हो चुके हैं। अब मैं डाल दूंगी इसमें हाफ़ स्पून गरम मसाला, फेंटी हुई दही, और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसे गार्निश करूँगी नींबू, हरी मिर्च, अदरक के जूलियंस, और ये हमारी रेडी हो गई है कढ़ाई चिकन। और इसको आप एंजॉय कर सकते हैं चावल या रोटी